শতদীপজি, স্বাগত হেডলাইন্স ত্রিপুরার পর্দায় আপনাকে। নমস্কার। বলুন। রিসেন্টলি আপনি নয়েজ অফ সাইলেন্স নামে একটি হিন্দি ভাষায় ফিল্ম করেছেন ত্রিপুরাতে, এবং এই ফিল্মের ট্রেলারটা আপনারা অলরেডি রিলিজ করেছেন এমএক্স প্লেয়ারে এবং সোশ্যাল মিডিয়াতেও শেয়ার করেছেন। অনেকেই সেই লিঙ্কটা দেখেছেন সোশ্যাল মিডিয়াতে এবং এমএক্স প্লেয়ারে সেটা দেখেছেন। তো এখন সবার মধ্যেই একটা কৌতূহল জেগে আছে যে ফিল্মটা কবে রিলিজ হবে। তো রিলিজের ডেটটা যদি আপনি একটু বলেন। দেখুন, আমরা একটা সিনেমা এই প্রথমবার ত্রিপুরাতে বানিয়েছি, সেটা হিন্দি সিনেমা। এবং এর মধ্যে যত কলাকুশলীরা আছে, কিছু বলিউড থেকে, বম্বে থেকে আছে, কিছু আমরা ত্রিপুরার থেকে নিয়েছি। আমরা মোটামুটি আমরা যেটা ভাবছি যে মনে হয় নেক্সট উইকের মধ্যে এটা এমএক্স প্লেয়ারে বা অ্যামাজন প্লে আর সোনি লিভে চলে আসবে, যেটা কথাবার্তা হয়েছে এখন। আচ্ছা, আপনি ত্রিপুরাকে নিয়ে প্রথম হিন্দি ভাষায় ফিল্ম করেছেন, বলিউডের ফিল্ম। তো এই চিন্তাটা, এই ভাবনাটা আপনার মধ্যে কি করে এলো যে একটা এরকম ফিল্ম বানানো উচিত ত্রিপুরাকে নিয়ে? দেখুন, টপিকটা যেটা আছে এনআরসি নিয়ে, এটা তো আমাদের এখন একটা কারেন্ট টপিক। এখন সেই জন্য একটু গল্পটাও একটুখানি নর্থ ইস্টের গল্প। প্লাস আমার মনে হলো যে যদি আমরা ত্রিপুরাতে যদি এই শুটিংটা করি এবং ত্রিপুরার কলাকুশলীরা যদি একটু চান্স পায়, তাহলে আমরা হয়তো ত্রিপুরাটাকে একটু এক্সপ্লোর করে দেখাতে পারবো। মানে ইন্ডিয়া ন্যাশনাল লেভেলে আমরা নিতে পারবো ত্রিপুরাটাকে। তো সেই জন্য সেইটা একটা ভাবনা ছিল। প্লাস গল্পটাও যেহেতু নর্থ ইস্টের, সেই জন্য আমার মনে হলো যে একটুখানি যদি এটাকে একটুখানি প্রমোট করা যায়, তাহলে আমাদের এখানে এত সুন্দর সুন্দর লোকেশন আছে, তো সেই জায়গাগুলোকে এক্সপ্লোর করাও যেতে পারে। তাছাড়া যেটা সবচেয়ে খুব ইম্পর্টেন্ট, সেটা হচ্ছে যে যিনি ডিরেক্টর সৈয়ফ ওয়াদিয়া, ওনার সঙ্গে আমার বম্বেতে এই ব্যাপারটা নিয়ে আলোচনা হয়েছিল। তারপর ওনাকে আমি আমন্ত্রণ জানাই ত্রিপুরাতে আসার জন্য। তারপর উনি যখন আসেন ত্রিপুরাতে, তখন ওনার সঙ্গে এই গল্পটা নিয়ে আলোচনা হয়। তখন উনি লোকেশন দেখে সব জায়গায় গিয়ে তারপর আমরা যখন মিটিং করি, তখন আমাদের মনে হয় যে না, এটা এখানেই করা উচিত। তো আমরা তারপর এটা ডিসাইড করলাম যে না, আমরা পুরো শুটিংটা ত্রিপুরাতেই করব। আচ্ছা, তো এই ফিল্মে যারা অভিনয় করেছেন, তো তাদেরকে আপনি কোথা থেকে নিয়েছেন? কিছু কি আগরতলা আর কিছু মুম্বাই থেকে নিয়েছেন? হ্যাঁ, মুম্বাইয়ের যেটা পুরো যা কলাকুশলীরা মানে অভিনয় করেছে, পুরোটাই স্যাফের কোঅর্ডিনেশনে হয়েছে, কেননা ও বম্বেটা ভালো জানে কোথায় কোথায় কোন অ্যাক্টরকে সে নেবে। আর ত্রিপুরাতে যেটা আছে পুরোটাই স্যাফের। আমরা একটা অডিশনের মতন একটা করেছিলাম মোটামুটি, যেহেতু আমরা অলমোস্ট এর আগেও 2-3টে ছবি করেছি, ককবরক ভাষায় এবং বাংলা ভাষায় ছবি বানিয়েছি। সেই জন্য একটুখানি আমাদের আইডিয়া ছিল যে কারা কারা কি মানে অভিনয় করে বা কারা কারা ইন্টারেস্টেড আছে। তো সেইটা দেখে আমাদের মোটামুটি একটা করা হয়েছে। আচ্ছা, এর আগে আপনি কি কি ফিল্ম করেছেন ত্রিপুরায়? ত্রিপুরাতে প্রথম সিনেমা যেটা আমরা করেছি ককবরক ভাষায়, সেটা হচ্ছে কামাজাক। তারপর করি আমরা বখা ককবরকে। তারপর সেগুলি কি বলিউডের কোনো কানেকশন ছিল বলিউডের মধ্যে, নাকি শুধু ত্রিপুরাকে নিয়ে? ওগুলা পুরোটাই ত্রিপুরাতে ছিল এবং কলকাতার কিছু অভিনেতা অভিনেত্রীরা এটাতে ছিল। আচ্ছা, আর কিছু আগরতলা থেকে নিয়েছেন? হ্যাঁ, কিছু ম্যাক্সিমামটাই আগরতলাকেই এক্সপ্লোর করার জন্য, ত্রিপুরাকে এক্সপ্লোর করার জন্যই করা। কেননা ত্রিপুরাতে যেহেতু ইন্ডাস্ট্রি নেই, সেই জন্য ইন্ডাস্ট্রিটাকে বিল্ড করার জন্য এই সিনেমাগুলোকে বানানো। কেননা সিনেমা হল তো বহুদিন আগে অনেকগুলো ছিল, তারপর তো একমাত্র রূপসীটা ছিল। তো সেই জন্য একটা সিনেমা হলের জন্য সিনেমা বানানো, তো সেইটা একটা চ্যালেঞ্জ ছিল। তো আমরা মোটামুটি ওটাতে ভালোই সাকসেস পেয়েছি ককবরক সিনেমাগুলো বানিয়ে। এবং আমাদের আগামী দিনে আরো 2টো সিনেমা, একটা মুখাং আর একটা মুখোশ, দুটোই রেডি হয়ে আছে। আচ্ছা, তো ত্রিপুরাতে যেহেতু ইন্ডাস্ট্রি নেই, কোনো ফিল্ম ইন্ডাস্ট্রি নেই, তো আপনার কি কোনো চিন্তা ভাবনা আছে যে ফিউচারে এরকম করা দরকার ত্রিপুরার মধ্যে? আপনি কি চিন্তা করছেন? একদম দরকার। কারণ ত্রিপুরার মতন এত সুন্দর একটা জায়গায় প্রচুর লোক আছে যারা অভিনয় করতে চায় এবং মানে এই জিনিসটাকে এক্সপ্লোর করতে চায়। তো আমার মনে হয় ত্রিপুরাতে একটা ইন্ডাস্ট্রি যদি হয়, অবভিয়াসলি খুব ভালো হবে। এবং আমরাও চেষ্টা করছি যাতে এটার সঙ্গে যুক্ত থাকতে পারি এবং একটা ইন্ডাস্ট্রি গড়ে উঠুক, এটাই আমি চাই। আচ্ছা, এই ফিল্মটার জন্য, নয়েজ অফ সাইলেন্স ফিল্মটার জন্য আপনি ত্রিপুরা থেকে যাদেরকে নিয়েছেন অভিনয় করার জন্য, তো ওদেরকে কিভাবে সিলেক্ট করা হয়েছে? একটা দেখো, যেটা হয়েছে সেটা হচ্ছে স্যাফ পুরোটা একটা অডিশনের মতন নিজের মতন করে করেছে, কারণ যেহেতু হি ইজ দ্য ডিরেক্টর। এটা কবে নাগাদ অডিশনটা হয়েছিল?
এটা ওই শুটিং এর ঠিক 1 মাস আগে থেকে ও যখন রেকি করতে এসেছিল এখানে, তখনই ও মোটামুটি একটা নিয়ে গেছিল যে কারা কারা কি মানে অভিনয় করে বা কারা কারা এই লাইনের সঙ্গে যুক্ত। তো ও একটা বেসিক জিনিসটাকে পুরোটা একটা মানে পুরোটা ওয়ার্কআউট করে তারপর পুরোটা প্ল্যান করে তারপর এক্সিকিউট করেছে। আচ্ছা, আপনারা কবে নাগাদ শুটিং করেছিলেন? যেহেতু কিছুদিন আগে একটা লকডাউন চলছিল আমাদের রাজ্যে, করোনাকালীন পরিস্থিতি চলছিল। লকডাউনের ঠিক আগে। আচ্ছা আচ্ছা, মানে ধরে রাখুন জানুয়ারি ফেব্রুয়ারিতে করা হয়েছে পুরোটা। আচ্ছা, তো কিছু মুম্বাই থেকে এবং কিছু ত্রিপুরা থেকে অভিনেতা অভিনেত্রীকে নিয়েছেন। দুই রাজ্যের শিল্পীদের দিয়ে আপনি একসাথে কাজ করিয়েছেন। তো একসাথে ফিল্ম করার এই চিন্তাটা আপনার মধ্যে কি করে এলো? হ্যাঁ, কিছু মুম্বাই থেকে নেব, কিছু আগরতলা থেকে নেব। দেখুন, প্রথমেই আমি বললাম যে আমার কাছে গল্পটা খুব রেলেভেন্ট মনে হয়েছে, যে এটা নর্থ ইস্টের একটা গল্প এবং এটা টপিকটা যেটা আছে, যেটা খুব একটা সেন্সিটিভ ইস্যু, যেটা এখন একটা কারেন্ট টপিক এই ব্যাপারটা নিয়ে। তো আমার মনে হলো যে যেহেতু অ্যাকচুয়াল ঘটনাটা আসামে ঘটেছিল, তো যেহেতু আসাম ইজ অলসো ইন নর্থ ইস্ট, তো আমার মনে হলো আমরা যদি ত্রিপুরাতে পুরো শুটিংটা করি এবং তাহলে আমার মনে হয় যে আরো বেটার ওয়েতে আমি এক্সপ্লোর করতে পারবো, কারণ অনেক লোকেশন আমরা পাবো ভালো। সো সেই জন্যই আমার মনে হলো যে না, ত্রিপুরাতেই এটা পুরোটা আমরা করি এবং ওইটাই তারপর প্ল্যান করে এক্সিকিউট করলাম। লোকেশন গুলি কিভাবে সিলেক্ট করা হয়েছে? সেগুলি কি আগে থেকে সিলেক্ট করা? লোকেশন গুলো ডিসেম্বর মাসে ডিরেক্টর ত্রিপুরাতে আসেন তার টিম নিয়ে, 2-3 জনের, তারা এসে ইন্ডিভিজুয়ালি প্রত্যেক জায়গায় যায়, গিয়ে ঘুরে আসে। ওখানে 10 দিনের মতন ত্রিপুরাতে রেকি করে আলাদা আলাদা জায়গায় গিয়ে, তারপর ওটা প্ল্যান করে এক্সিকিউট করে পরে। আচ্ছা, তো ট্রেলার রিলিজ করার পর কি রকম সাড়া পাচ্ছেন? ভালোই পাচ্ছি, কেননা সোশ্যাল মিডিয়াতে তো মোটামুটি ভালোই রেসপন্স পাওয়া যাচ্ছে, প্রচুর লাইক শেয়ার কমেন্টস হচ্ছে, তো তার মানে লোকের অনেকের ভালোই লাগছে, তো সেই জন্যই এত শেয়ার হচ্ছে বেসিক্যালি। আচ্ছা, তো আশা করি যখন এটা লাইভ এই ওটিটি প্ল্যাটফর্মগুলোতে লোকে দেখবে এবং আমরা একটা ভালো পজিটিভ ফিডব্যাক পাবো। তো কাদের কাদের দিয়ে আপনি কাজ করেছেন যদি একটু নামগুলি বলেন? লিড অ্যাক্টর আর অ্যাক্ট্রেসেস এর মধ্যে কে কে আছে? লিডে তো এখানে অ্যাকচুয়ালি গল্পটা পুরোটাই একটা গল্প, মানে এইটার মধ্যে কোনো আলাদা করে কোনো লিড ক্যারেক্টার বা এর মধ্যে বলা খুব মুশকিল, কারণ এখানে প্রত্যেকটা ক্যারেক্টারেরই খুব একটা ইম্পর্টেন্ট একটা ভূমিকা আছে পুরো সিনেমাটাতে। তো গল্পটাই মেইনলি অ্যাকচুয়ালি লিড ক্যারেক্টার বলতে গেলে। আর তাছাড়া বম্বে থেকে যারা এসেছিলেন, যেমন ফেরদাউস আছে, পূজা আছে, অজয় আছে, তো প্লাস ডিরেক্টর সৈফ, তো আমার মনে হয় সবার সঙ্গে কাজ করে। ত্রিপুরা থেকে ঋষি করেছে, তারপর আমাদের আরো আছে যারা থিয়েটার করে, মধুমিতা দি আছে, তারপর সতীর্থা আছে, তো অনেকেই মিলেমিশে কাজটা হয়েছে এবং ভালো লেগেছে পুরো কাজটা করতে, কারণ এটা একটা মানে একটা ভালো প্যাকেজ তৈরি হয়েছে বলতে গেলে। আচ্ছা, তো ভবিষ্যতে ত্রিপুরাকে নিয়ে আর কোনো ফিল্ম করার কথা ভাবছেন? অবশ্যই, আমার দুটো ছবি, একটা বাংলা একটা অপরক রেডি হয়ে পড়ে আছে, আমরা ইমিডিয়েটলি ওটাকে রিলিজ করব। আচ্ছা, মানে এগুলি কি রেডি করা, মানে কাজ করে নিয়েছেন? দুটো শুটিং অনেকদিন হয়ে গেছে। একটা মুখাং বলে একটা ছবি আছে অপরক ভাষায়, আর একটা মুখোশ বলে একটা বাংলা ছবি রেডি আছে। দুটোই আমরা কিছুদিনের মধ্যে একটু স্বাভাবিক হলে পরিস্থিতি আমরা রিলিজ করব। আচ্ছা, আর হিন্দি ভাষায় কোনো ফিল্ম করার কথা ভাবছেন এখন? অবশ্যই ভাবছি, ওরকম যদি কোনো গল্প পাওয়া যায় তাহলে আমরা নিশ্চয়ই আবার এখানে ত্রিপুরাতে প্ল্যান করব। আচ্ছা, তো ফিল্মটা কবে রিলিজ করছেন আপনারা, নয়েজ অফ সাইলেন্স ফিল্মটা? নয়েজ অফ সাইলেন্স আমি বললাম একটু মানে এই হয়তো নেক্সট 7 days এর মধ্যে একটা ডেট আমরা পেয়ে যাব। কারণ ওটিটি প্ল্যাটফর্ম গুলো আমাদেরকে অ্যাকচুয়ালি এখানে একটুখানি সিস্টেমটা আলাদা, ওটিটি প্ল্যাটফর্মে আমাদের ডেটটা জানাবে। আচ্ছা, তো মোস্ট প্রবাবলি ওরা নেক্সট 10 তারিখের মধ্যে আমরা মোটামুটি এক্সপেক্ট করছি যে হয়তো রিলিজ হয়ে যাবে সিনেমা। আচ্ছা, ফিল্মটা কোথায় দেখা যাবে রিলিজ করার পর? সিনেমাটা দেখা যাবে এমএক্স প্লেয়ারে, সোনি লিভ, অ্যামাজন প্লে, এইগুলোতে দেখা যাবে। সিনেমা হলে রিলিজ করার কথা ভাবছেন আপনারা? অবভিয়াসলি সিনেমা হলে রিলিজ করার প্ল্যান করেছিলাম, কিন্তু এখন যা সিচুয়েশন তাতে সিনেমা হলে করা যায়নি। বাট অবভিয়াসলি একবার এই ওটিটি প্ল্যাটফর্ম গুলোতে রিলিজ হয়ে গেলে আর একটু স্বাভাবিক হয়ে গেলে অবভিয়াসলি আমরা সিনেমা হলে রিলিজ করবো। তো যদি এমএক্স প্লেয়ার বা ওটিপি যেগুলো আপনি বলেছেন প্ল্যাটফর্মে যদি রিলিজ করে দেন, তাহলে সিনেমা হলে সেরকম একটা ভিড় মনে হয় না থাকবে, তো সেই বিষয়টা নিয়ে কি ভাবছেন? দেখুন, যদি ছবির রিপোর্ট ভালো থাকে না,
আর সিনেমা হলের যা এক্সপিরিয়েন্স, তো লোকে সিনেমা হলে সিনেমাটা দেখবেই, ওটা যতই মোবাইলে দেখুক আর টিভিতে দেখুক, যদি সিনেমার রিপোর্টটা ভালো বেরোয় তাহলে সিনেমা হলে দর্শক আসবে। আচ্ছা, আমি মানছি সিনেমাটা আগে রিলিজ হয়ে যাচ্ছে, বাট স্টিল যদি ছবিটা ভালো হয়, রিপোর্ট ভালো বেরোয়, অবভিয়াসলি লোকে সিনেমা হলে সিনেমা দেখতে আসবে। ঠিক আছে, অসংখ্য ধন্যবাদ শতদীপজি আমাদের সঙ্গে এতক্ষণ ধরে টেলিফোন লাইনে যুক্ত থাকার জন্য, এবং আপনার এই ফিল্মটার জন্য অনেক অনেক শুভেচ্ছা রইল আমাদের হেডলাইন্স ত্রিপুরার পক্ষ থেকে। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच। शशांक जी, स्वागत है आपको हेडलाइंस त्रिपुरा में। थैंक यू सो मच मैम। शशांक जी, नॉइज ऑफ साइलेंस त्रिपुरा में हिंदी में ए फर्स्ट मूवी शूट हुआ है, तो आप इस फिल्म पे डीओपी का काम किया है, डायरेक्टर और फोटोग्राफर के हिसाब से, तो कैसा लगा इस फिल्म पे काम करके आपको? बहुत मजा आया मैम, अगरतला में शूट करके बहुत अच्छा लगा मुझे। वहाँ पे बहुत ही अच्छा एनवायरनमेंट रहता है, वेदर बहुत अच्छा रहता है वहाँ पे, बहुत ज्यादा तपती हुई धूप नहीं होती, बहुत ज्यादा ठंड भी नहीं होती। तो मैं जब व्हेन वी वर शूटिंग लास्ट लाइक 2020 के फरवरी में हमने शूट किया था, हाँ जी, तो वेदर बहुत अच्छा था एंड हल्की हल्की सी बारिश होती थी, और मुझे बहुत शूट करने में बहुत मजा आया, क्योंकि मैं जहाँ पे भी कैमरा ऑन करके कैमरा लगा देता था, हाँ जी, तो रिच लुक आता था मेरी फिल्म में। तो फिल्म बहुत अच्छी दिखती थी, मेरा शॉट बहुत अच्छा दिखता था। इवनिंग के 4 बजे से वहाँ पे मतलब धूप कम हो जाती है। किस महीने पे आप लोगों ने शूट शुरू किया था? फरवरी में किया था मैम, हमने फरवरी में फिल्म शूट शुरू की थी। हम लोगों ने अराउंड 18 फरवरी से शूट शुरू किया था, अराउंड 8 मार्च हमने खत्म कर दिया था, तो कुछ अराउंड 20 डेज हाँ, क्योंकि मार्च में तो लास्ट वीक से तो लॉकडाउन शुरू हो चुका था पूरे देश में। यस, हम 8 मार्च को हम लोगों ने पैकअप कर लिया था, तो 9 से 10 तक हम बॉम्बे वापस भी आ गए थे। तो तब तक तो इट वाज अ वेरी गुड एक्सपीरियंस, जितना भी मैंने शूट किया त्रिपुरा में। तो वहाँ के मतलब वहाँ के लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। वहाँ पे जब शूट करने जाते थे तो जो मैं लोकेशन बोलता था, तो जिधर मैंने वहाँ पे जो हमारे जो मेन लीड एक्टर हैं उनकी सपोर्ट से हम लोगों को, जो ऋषिराज जो है वहाँ पे एक्टर, हाँ जी, तो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। उन्होंने बोला कि ये जहाँ पे भी आप बोलेंगे शशांक जी, मैं उधर आपको करवा दूंगा लोकेशन। तो मैं गया, मैंने कहा कि मुझे इस जगह में चाहिए। तो जॉय शंकर था जो हमारे हैं टोटल के, उन्होंने बोला कि आप ये लोकेशन चाहिए, आप यहाँ पे जाइए। तो मैंने कहा ठीक है, मैं उधर चला जाऊंगा, लेकिन कैमरा लेके जा सकता हूँ क्या? वो बोलते थे कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग आपके साथ हैं, आप चलिए। हम गए, मुझे लगा वहाँ की क्राउड परेशान कर सकती है, जैसे बॉम्बे में होता है कि लोकल लोग डिफिकल्टी करेंगे, प्रॉब्लम करेंगे शूटिंग में, पर कोई डिफिकल्टी नहीं था, सबने सपोर्ट किया। वहाँ पे लोकल पुलिस ने हमें बहुत सपोर्ट किया, वहाँ पे ट्रैफिक पुलिस हमें बहुत सपोर्ट करती रही, तो हमें बहुत अच्छा लगा। ट्रैफिक पुलिस मतलब बीच में ट्रैफिक जाम हो गया था, यानी कि आपको यहाँ पे काम करना बहुत ही अच्छा लगा? बहुत अच्छा लगा, बहुत मजा आया, मतलब सब सब कुछ जो मुझे चाहिए था वो सब मिला। ओके, शशांक जी, एज ए डायरेक्टर फोटोग्राफर आप हैं, तो एक फिल्म शूटिंग करने के वक्त आपको किन किन विषय पर सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना पड़ता है? फिल्म शूटिंग करने के सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट मैम करना पड़ता है मुझे कि किस टाइप के मतलब विजुअल्स होने चाहिए, किस तरह के, मतलब जैसे अगर डायरेक्टर की कहानी है, जैसे सैफ वैद्या जो हमारे डायरेक्टर, उन्होंने अगर बोला कि मुझे ऐसा कुछ चाहिए कि पीछे रेलवे स्टेशन है और लड़की भाग के आ रही है रेलवे स्टेशन से बाहर से, तो हाउ विल आई मेक इट एग्जीक्यूट, वो सब मैं पॉसिबल, आई विल मेक इट पॉसिबल ओनली बिकॉज ऑफ द कैमरा में, विजुअल्स में, आर्ट में। तो वो डिफिकल्टी बहुत होती है मैम फिल्म शूट करने में, काफी ज्यादा काम होता है फिल्म शूट करने में। तो शशांक जी, एक सवाल है आपसे, तो ये फिल्म तो आसाम के इनर से रिलेटेड है? ओके, यस मैम। हाँ, तो आसाम इनर से रिलेटेड अगर ये फिल्म है, तो उस हिसाब से इस फिल्म का शूटिंग आसाम पे होना चाहिए था, लेकिन आप लोगों ने त्रिपुरा को ही क्यों चुना शूटिंग करने के लिए? जितना अच्छा मुझे विजुअल त्रिपुरा में मिल रहा है ना, मैं आई थिंक मुझे आसाम में नहीं मिलता। मेरे को छाबीमुरा चाहिए था, मुझे बहुत अच्छा मिला, शायद मिल जाता आसाम में। और कोई प्रॉब्लम थी क्या, और कोई दिक्कत थी क्या आसाम पे शूटिंग करने के लिए? तब आसाम में क्या हुआ था, तब टाइम पे एनआरसी और सीए का प्रॉब्लम चालू था आसाम में, तो मीडिया में मतलब फिर आपको मालूम है ना कि तब थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, तो एक सेकंड बोला। तो ये आसाम में आपको मालूम है जो एनआरसी सीए का प्रॉब्लम हुआ था, उसकी वजह से काफी कुछ चीजें बंद हो गई थी। हाँ जी। तो हम लोगों को शूट करने में डिफिकल्टी हो जाती है मैम। तो हम लोगों ने आसाम का आइडिया छोड़ के हमें जॉय शंकर दा ने बोला कि यार तुम लोग त्रिपुरा ही आ जाओ, यहाँ पे मैं काफी कुछ पॉसिबल करा दूंगा। तो फिर हमने त्रिपुरा देखा एंड वी लव्ड इट। छाबीमुरा गए, छाबीमुरा बहुत खूबसूरत लगा, तो वी वर लाइक कि अब हम इधर ही शूट करेंगे। फिर हम लोगों ने बोला कि हमारा पूरा आइडिया, पूरी स्टोरी इधर की करते हैं। और बांग्लादेश बॉर्डर की तरफ भी जाके शूट किया हमने। इट वाज सो गुड, बहुत मजा आया करने में। जो आई थिंक आसाम में जो हम सोच रहे थे उससे ज्यादा अच्छा हमें यहाँ मिला है।
मतलब क्योंकि हमारे को लोकल लोगों ने बहुत सपोर्ट किया और बहुत अच्छा जो आप लोगों की बिरयानी मिलती है मुझे वो खाने मिली, तो मुझे कहाँ मिलती है आसाम। आज 40 दिन आप लोगों ने यहाँ पे बिताई थी, आपसे बातचीत हुई थी मुझे पहले, तो आपने तो बोला था कि बिरयानी बहुत अच्छा लगा आपको यहाँ पे। तो और कोई फास्ट फूड आपको यहाँ पे कुछ अच्छा लगा क्या? मुझे रूपाशी सिनेमा हॉल जो है, रूपाशी सिनेमा हॉल के बाहर एक आई थिंक मैंने वो खाया था पुचका, आई थिंक आप लोग जो गोलगप्पे को बोलते हैं। हाँ हाँ तो जी। वो मुझे बहुत अच्छा लगा था। मैंने नीचे एक बाहरी मार्केट में, मेन मार्केट में कोई एक बुढ़ा सा अंकल ने दिया था। तो मैं जब भी रूपाशी सिनेमा के उधर जाता था तो बाहर मार्केट है, बहुत बड़ा ट्रैफिक होता था उधर, तो वहाँ जाके खड़े होकर मैं पुचका खाता था। हाँ तो जी, मुझे बहुत अच्छा लगा। और पुचका का बहुत सारे नाम है। कलकत्ता में बोलते हैं पानी पूरी, यहाँ पे बोलते हैं फुचका, ना कलकत्ता में बोलते हैं फुचका, यहाँ पे भी फुचका बोलते हैं। तो आप मुंबई वालों क्या बोलते हैं? हम लोग पानी पूरी बोलते हैं बॉम्बे वाले, और दिल्ली वाले गोलगप्पे बोलते हैं। हाँ जी, तो वही है, ऐसे ही बोला जाता है। जी हाँ। तो सुन के ऐसा लगता है कि आप लोगों को बहुत मजा आया यहाँ पे काम करके, बहुत ज्यादा खुशी हुई आप लोगों को। तो त्रिपुरा में शूटिंग करने के दौरान कोई समस्या या प्रॉब्लम फेस करना पड़ा क्या आप लोगों को? बिल्कुल भी नहीं, बस बिल्कुल नहीं। एक समस्या थोड़ा बहुत यही हुआ कि अचानक बारिश आ जाता है, तो जब मैं कैमरा लेके बाहर खड़ा हूँ एकदम बारिश आ गई तो छतरी लेके आना पड़ता है। तो वही एक, और बाकी सब ठीक था और कोई प्रॉब्लम नहीं। बाकी वेदर ने बस थोड़ा कभी झटके से बारिश आ रहा है, कभी नहीं आ रहा है, बस उतना ही था मेरे को। और कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई, कोई तकलीफ नहीं हुई। वहाँ के लोगों ने बहुत सपोर्ट किया, सब कुछ टाइम पे मिला, अच्छा मिला, रहना अच्छा है, खाना अच्छा है। मेरे को लगता है अभी टूरिज्म और बढ़ना चाहिए उधर, बहुत अच्छे से होना चाहिए, भीड़ होनी चाहिए और ज्यादा। आई थिंक पीपल शुड नो हाउ ब्यूटीफुल त्रिपुरा इज, पीपल शुड नो हाउ ब्यूटीफुल द होल अगरतला इज, क्या आपकी पहली शूटिंग थी त्रिपुरा में? यस, मैं त्रिपुरा में फर्स्ट टाइम लाइफ में आया था। मैंने तो सुना भी नहीं था अच्छे से, मैं छोटा था, स्कूल में पढ़ा था अगरतला एंड ऑल। तो अब जाके मैंने आई एम लाइक कि अरे यार मेरे को तो आना ही था, तो बुलाया। और वहाँ पे एक अगरतला की, त्रिपुरा की माता का एक मंदिर भी है, जो मटके में वो आई थिंक वो लोग वो देते हैं, प्रसाद देते हैं, पेड़ा देते हैं। तो वो उन मंदिर में गया था, तो बहुत अच्छा लगा मुझे। और वहाँ पे टर्टल्स, बड़े बड़े टर्टल्स थे, तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। अच्छा, और एक सवाल जो आपसे पूछना था कि त्रिपुरा में फिल्म शूटिंग करने से पहले आपने गूगल पे सर्च किए होंगे, लोकेशन जरूर देखे होंगे, त्रिपुरा के लिए जगह भी सिलेक्ट किए होंगे, तो उस हिसाब से आपने शूटिंग भी किए होंगे। तो ऐसी कोई जगह जो आपने पसंद था पर शूटिंग नहीं हो पाई, ऐसी कोई जगह है क्या? नीर महल था, नीर महल मेरे को बहुत मन था। मैं एयरपोर्ट में घुसा, मैंने नीर महल का बड़ा सा वो देखा, जो आप लोगों ने स्टैचू बनाया हुआ है वहाँ पे, छोटा सा नीर महल का जो मॉडल बनाया हुआ है। तो मैं द मोमेंट मैं देखा, मैंने कहा कि यहाँ पे जाकर शूट करना है। हमने पूरा प्लान किया था करेंगे, पर हमारी शेड्यूलिंग थोड़ी प्रॉपर नहीं बैठी। जिस दिन जाने वाले थे नीर महल उस दिन बारिश भी बहुत तेज हो रही थी, चीजें नहीं बैठी। फिर हम लोग को पहुंचते पहुंचते मतलब वी वेंट टू छाबीमुरा गए, वहां से रास्ते में नीर महल था। उन्होंने बोला नीर महल भी पास ही है, पर बारिश होने लगी और फिर हमने देखा कि 4-5 बज गए, अभी कैमरा ऑन करते करते अंधेरा हो जाएगा, नीर महल यूज ही नहीं कर पाऊंगा। तो बस उस चीज का मुझे थोड़ा सा अफसोस हुआ कि नीर महल नहीं यूज किया मैंने। बट हमने फिल्म में कहीं ना कहीं से मोन्टाज निकाल के हमने यूज किया है नीर महल, लुक्स वेरी गुड। तो हम चाहते हैं कि अभी अगली बार अगर फिर मैं आऊँ वहाँ पे, तो सबसे पहले तो मैं नीर महल में ही शूट करूंगा। आई वांट टू यूज नीर महल। ओके, एज ए डीओपी के साथ साथ आप डॉल्स ऑफ साइलेंस फिल्म पे एक्टिंग भी किया है, तो मैंने जो ट्रेलर है वहाँ पे देखा है आपको, तो वो सफर आपका कैसा था? अरे वो तो ऐसे ही मतलब सडनली मिल गया था वो रोल, तो मैं करने नहीं वाला था। एक आर्टिस्ट कोई और थे, वो आए नहीं, एंड मोमेंट में वो आ नहीं सके, थोड़े सीनियर आर्टिस्ट थे। तो हमारे क्रू में और कोई नहीं था जो परफेक्ट दिख रहा था उस रोल के लिए, जो एक रोल है एनआरसी ऑफिसर का रोल था। तो बाकी सब एवरीवन इज वेरी यंग इन द ग्रुप, तो सब थोड़े यंग दिख रहे थे। तो उन्होंने कहा कि यार कुछ सीनियर दिखने वाला चाहिए, तो उन्होंने बोला मैं बैठ जाता हूँ। तो मैंने मस्ती में ऐसे एक्टिंग करी है, अच्छा लगा, पहली बार किया ऐसा कुछ। तो और मेरे खुद के फ्रेंड्स से तो मैं नर्वस नहीं हुआ, अगर मैं कहीं और कर रहा होता तो मैं नर्वस हो जाता। बट दे ऑल, आई नो एवरीवन, आर्टिस्ट, एक्टर, सब दोस्त से हो गए थे, तो बिंदास करके एक्टिंग करी। इट वाज वेरी गुड, इट वाज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस। इस फिल्म पे आपका रोल क्या था, अगर हमें कुछ बताए तो? वही एनआरसी ऑफिसर है, एक एनआरसी ऑफिसर का रोल है। एक देयर इज वन गाय को सुजॉय घोष, जो बहुत बार एनआरसी के ऑफिस के चक्कर काटता रहता है, लेकिन उसका काम नहीं बनता है। तो वहाँ पे एक रूड ऑफिसर, एक एनआरसी ऑफिसर बहुत रूड है, बदतमीज टाइप का, वो बैठा होता है, जो रूडली बात करता है उससे। तो वो मैं बनाता था और कुछ नहीं। तो रूडली मुझे उसको बात करके उसे भगाना होता था कि यार इरिटेट कर रहा है। जैसे गवर्नमेंट ऑफिस में कितने लोग होते हैं ना कि अरे तुम इरिटेट कर रहे हो, तुम जाओ यहाँ से, वैसे वाला आदमी था मैं।
ओके ओके। नॉइज ऑफ साइलेंस फिल्म के अलावा आपने और कोई फिल्म पर या सीरीज पर एक्टिंग किया है क्या? एक्टिंग तो किसी में नहीं की है एग्जैक्टली, ऐसा कुछ खास नहीं किया। एक्टिंग तो नहीं की, बस थोड़ी बहुत मॉडलिंग कर लेता था जब मैं कॉलेज डेज में था। थोड़ी बॉडी अच्छी होती थी तो मॉडलिंग कर लेता था। तो फिर से मुझे थोड़ा कैमरा फेसिंग का थोड़ा आइडिया था मुझे, तो अब नहीं, एक्टिंग कभी भी शौक था नहीं ऐसा प्रोफेशनली कि एक्टिंग करनी है, ऐसा नहीं सोचा मैंने कभी। मजा नहीं आता एक्टिंग करने में मुझे इतना, मेरे को जितना कैमरा चलाने में मजा आता। ओके ओके। त्रिपुरा में फ्यूचर में आप क्या काम करना चाहेंगे? त्रिपुरा में कोई इच्छा है क्या आपकी? बिल्कुल, मैंने जैसे आपको कहा, मैंने नीर महल नहीं देखा, एक बार मैं नीर महल में आऊंगा। एक बार मैं अच्छे से छाबीमुरा और एक्सप्लोर करूंगा। एक बार जल्दी में हम छाबीमुरा के, तब मैं और अच्छे से शूट करूंगा छाबीमुरा में। मैं नीर महल अच्छे से आऊंगा मैं, और त्रिपुरा में और बहुत सारी जगहें हैं जो घूमना है, जो मुझे लगता है बहुत, त्रिपुरा बहुत बड़ा है, बहुत खूबसूरत है, काफी कुछ नहीं हम लोग एक्सप्लोर कर सकते 20 डेज के अंदर, हम करेंगे। ओके शशांक जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, और फिल्म के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हेडलाइंस त्रिपुरा की तरफ से आप लोगों को, पूरे टीम को। धन्यवाद। ओके धन्यवाद। बस अब जल्दी फिल्म आने वाली है और आप लोग रेडी रहिएगा देखने के लिए एमएक्स प्लेयर में और हंगामा प्लेयर। जी जरूर जरूर रहेंगे। थैंक यू। सर जी, स्वागत है आपको हेडलाइंस त्रिपुरा में। हाँ जी। नॉइज ऑफ साइलेंस त्रिपुरा में हिंदी में फर्स्ट मूवी है। त्रिपुरा में पहली बार हिंदी में फिल्म निर्देशित करने का विचार आप में कैसे आया? एक्चुअली जब मैं पहली बार ये सोचा कि इस टॉपिक पे मूवी बनाना चाहिए कि एनआरसी पे, हाँ। तो ये 2017 से मेरे दिमाग में आया, जब मेरे को दृश्यम फिल्म्स वाले ने मेरे को कांटेक्ट किया। उन्होंने बोला कि अगर तुम्हारे पास कोई मसान टाइप का कहानी है, हाँ, तो मुझे बताओ। तो मैंने उनको यही नॉइज ऑफ साइलेंस भेजा। अच्छा। तो उन्होंने बोला कि इसमें और कुछ और ऐड कर सकता हूँ क्या? तो फिर मैं उस पर लगा काम करने के लिए कि क्या हो सकता है। तो इसी बीच में मेरा जो असिस्टेंट डायरेक्टर था उसने मुझे बताया कि उसकी माँ और उसका नाम एनआरसी लिस्ट में नहीं है, जबकि उनका पापा का नाम एनआरसी लिस्ट में है, क्योंकि उनका पापा जो है वो इंडियन आर्मी में है, और जो मेरा दोस्त है असिस्टेंट डायरेक्टर वो आसाम का ही है। तो फिर मैं आंटी से भी बात किया उसके थ्रू कि मुझे आंटी से बात कराओ। तो उन्होंने बताया कि उनको 5 साल लग गए सिर्फ ये कोर्ट कचहरी का चक्कर लगाते हुए। तो मेरे को वहीं से ये आइडिया आया कि मैं इस पे ही बनाऊंगा, जो मेरा जो कहानी में जो खालीपन था उसको फील करने के लिए मैंने एनआरसी वाला टॉपिक उसमें डाला। लेकिन उस टाइम तक हाईलाइट नहीं था एनआरसी इन बाकी एरियाओं में। आसाम तक था, आसाम तक नॉर्थ ईस्ट तक लोग जानते थे कि हाँ एनआरसी है, चल रहा है। लेकिन मुंबई दिल्ली ये सब लोग नहीं जानते थे कि एनआरसी भी कुछ है या चल रहा है, या कोई टॉपिक पे बात नहीं करना चाह रहा था। मैंने जार पिक्चर्स में भी जाके बोला, 2-3 बार नरेशन दिया कि सर ये कहानी है, इस पे हम काम कर सकते हैं, आप देखो ना। तो सर मेरे को यही बोल देते कि देखो सिर्फ पंजाबी की तरफ से करो, पंजाबी कल्चर पे करो या नॉर्थ के कल्चर पे करो। नॉर्थ ईस्ट में कौन देखेगा? या नॉर्थ ईस्ट का अगर तुम लेके आते हो तो कौन देखेगा? इधर का कोई जानता ही नहीं है। हाँ जी। लेकिन जब उसी टाइम 2019 में, जब 2 साल बीत चुका था मेरा, तो 2019 में मैंने एक और फिल्म की 4-15 जो हॉट स्टार में, वो जार के थ्रू किया मैंने। वो फिल्म जब किया उसके बाद मेरे को फिर मैंने पिच किया, और उसी टाइम पे 31 अगस्त 2019 को एनआरसी का फाइनल लिस्ट आ चुका था। अच्छा। और इस चीज को पूरे मीडिया ने कवर किया था बहुत अच्छी तरीके से कि एनआरसी आ चुका है और पूरा इंडिया में जो सीएए और सीएबी ये लगेगा, कानून लगेगा। और ये ऑल ओवर इंडिया में प्रोटेस्ट शुरू हो गया, सब कोई कि हाँ इस टाइप का कोई बिल है जो पास हो चुका है और अभी एनआरसी पूरे इंडिया में लगने वाली है। और फिर मैंने फिर से पिच किया सर को सेम कहानी कि सर अब तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में जान गए हैं लोग, हाँ, अब तो कर सकता हूँ। तो उन्होंने बोला ठीक है कर सकते हैं, लेकिन कहाँ करोगे बताओ मुझे। अच्छा। अब पॉइंट आया कि कहाँ करोगे बताओ, और मेरा कहानी के हिसाब से आसाम था पहला। अच्छा। क्योंकि मेरा जो फ्रेंड है वो आसामी है, वो आसाम के थे और कहानी भी आसाम का था, तो मेरा दिमाग में आसाम चल रहा था। लेकिन फिर मेरे को याद है कि मेरा एक फ्रेंड है जो ब्रदर फ्रेंड जॉय शंकर, तो उससे मैंने बात की कि जॉय भैया क्या कर सकता हूँ मैं, आप बताओ कैसा ऐसा है, ये कहानी ये सब कुछ है और मेरे को एरिया चाहिए, लोकेशन चाहिए। यानी कि स्क्रिप्ट लिखने के बाद आप जयशंकर जी से बातचीत की? हाँ बिल्कुल। स्क्रिप्ट लिखने के बाद, स्क्रिप्ट मेरे 2 साल लगा ना स्क्रिप्ट में, 2017 से मैं लिख रहा था ना। ओहो। 2017 से 2019 तक मैं स्क्रिप्ट लिखा। अच्छा। और 19 में, उससे पहले मैं मूवीज 2-3 और बना चुका था। अच्छा। जिसमें शॉर्ट मूवीज और भी मूवीज है, हाँ वो सब मैंने बना चुका था। 2019 में जब स्क्रिप्ट कंप्लीट हो गया, मूवी के अलावा आप सीरीज भी बनाते हो? नहीं, मूवीज बनाता हूँ मैं, सीरीज नहीं बनाया अभी तक मैंने। अच्छा ठीक है।
मेरी मूवीज हॉटस्टार में मिल जाएगा आपको या यूट्यूब पे मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। अच्छा, तो हाँ जी बोलिए। हाँ, तो फिर मैंने जॉय भाई को कनेक्ट किया कि क्या कर सकते हैं आप बताओ। तो उसने बोला कि देखो सिर्फ क्या तुम लोकेशन को शिफ्ट कर सकते हो। मैंने बोला कैसे, तो बोला कि देखो जो लोकेशन तुम खोज रहे हो कि आसाम में, वैसा लोकेशन सेम अगर मैं तुमको त्रिपुरा में दूं तो मैंने बोला अच्छी बात है, आप दो बताओ मेरे को, फोटोज भेजो। तो उन्होंने जब फोटोज भेजा मेरे को, मैंने ऑफिस में दिखाया कि ये फोटोज हैं। हाँ। देखो, तो ऑफिस वाले को बहुत पसंद आया कि वाह ये अलग अलग टाइप का, मतलब कि 24 मोरा का जब फोटो देखा तो ऐसा लगा कि ये तो अभी तक इंडिया में कोई रिवील ही नहीं हुआ है कि इस टाइप का भी लोकेशन है। हाँ जी। तो फिर मेरे को अप्रूवल मिला ऑफिस के थ्रू कि हम त्रिपुरा में करते हैं, हमारा त्रिपुरा फिक्स हो गया। और हमने 100% मूवी त्रिपुरा में शूट किया। अच्छा, फिर जो है वैसे हमने कनेक्ट किया फिर से। थोड़ा इस फिल्म के बारे में कुछ बताइए हमें, कहानी के बारे में। कहानी ऐसा है कि इसमें 2 प्लॉट चलता है सिमिलर। अच्छा। एक प्लॉट में हम दिखाते हैं कि एक लड़की है रोहिंग्या की, जो एक मुस्लिम है, अच्छा। जिसको इंडिया का भाषा नहीं आता बोलना, वो उसी टाइप की एक अलग भाषा बोलती है, जो मतलब कि हिंदी समझ सकती है थोड़ा बहुत, लेकिन वो बोल नहीं पाती। अच्छा। हाँ, वो अपनी माँ को खोजने के लिए इंडिया आती है। अच्छा। और उसको उसकी माँ मिलती भी है लास्ट में, लेकिन उसकी माँ उसको एक्सेप्ट नहीं करती। कुछ सरकमस्टांस होता है, कुछ प्रॉब्लम है, क्यों नहीं एक्सेप्ट करती, ये आपको मूवी देखोगे तो समझ में आ जाएगा। अच्छा। अब दूसरा मैं पैरेलल कहानी दूसरा चलता है, उसमें दिखाता हूँ कि एक बंदा है और उसकी वाइफ है जो पैरालाइज्ड है, जिनों का दोनों का नाम एनआरसी लिस्ट में नहीं है। अच्छा। तो उसके वजह से उसको क्या क्या स्ट्रगल सहना पड़ रहा है, ओके, वो चीज हम दिखाते हैं। और लास्ट में वो लोग का नाम आ भी जाता है एनआरसी लिस्ट में, लेकिन उसकी वाइफ मर जाती है। अच्छा। और एक और कैरेक्टर है जो रामचंद्र राव, जो एक प्रोफेसर होता है, टीचर होता है, जिसका नाम एनआरसी लिस्ट में नहीं होता है, लेकिन वो हमेशा उम्मीद में रहता है कि मेरा नाम आ जाएगा। लेकिन लास्ट में जब उसका नाम आता है, लेकिन उससे पहले वो सुसाइड कर लेता है। ये सब रियल इंसिडेंट है, ट्रू इवेंट्स है। ये हुआ है, आप नेट पे सर्च करोगे तो आपको मिलेगा कि एक टीचर ने सुसाइड किया था ड्यू टू एनआरसी। हाँ, तो वो आपको आसाम का है ये कहानी। और जो पति और पत्नी वाला है, वो तो मेरा दोस्त का कहानी है। मैंने बस चेंज कर दिया, माँ और बेटा था, यहाँ पे पति पत्नी कर दिया मैंने। सभी रियल कैरेक्टर है? हाँ जी, रियल है। ओके, तो जब आप इस फिल्म का स्क्रिप्ट लिखना शुरू किया था तो आपने सबसे ज्यादा अधिक ध्यान क्या दिया था? अधिक मतलब अधिक क्या? सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो घटनाएं वो क्या दिया था? सबसे महत्वपूर्ण घटना है इमोशंस और लव। ओके। ये 2 चीज को सबसे ज्यादा मैंने दिया था कि इमोशंस होना चाहिए, क्योंकि इमोशंस ही लोग जुड़ते हैं। ओके, तो वास्तव में आपने इस फिल्म के किस विषय पर सबसे ज्यादा उजागर किया? आपने क्या संदेश देना चाहते हैं इस फिल्म के थ्रू? मैं ये देना चाहता हूँ इस फिल्म को देखने के बाद लोगों को, ये जो रियल फैक्ट्स है, जो एनआरसी, मतलब लोग अभी तक सही से ये नहीं जानते कि एनआरसी क्या है, एनआरसी के बारे में क्या है। इस मूवी से हम एक लेसन देना चाहते हैं, एक ये क्या बोलते हैं उसको, फैक्ट्स बताना चाहता हूँ। या आप बोल सकते हो कि एक मैं ये दे रहा हूँ कि लोगों तक एक एजुकेशन फैला रहा हूँ इसके थ्रू, जानकारी दे रहा हूँ कि असल में एनआरसी क्या है। आप एनआरसी के बारे में जानो, पढ़ो। ऐसे ही लोगों के बहकाव में मत आओ कि अगर कोई बोल दिया कि एनआरसी आ गया तो आपको सही में देश से निकाल देगा, या आपके पास ये नहीं है या कुछ और डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो उसकी वजह से निकाल देगा। इसका पूरा एक डाटा है कि क्या क्या होता है हर एक। इसमें मैंने बहुत अच्छी से मूवी में दिखाया है पूरा चीज के 1951 से लेकर 1971 में भी एनआरसी था, 1951 में भी था। तो उस टाइम से लेकर ये चल रहा है। हाँ, उस टाइम से कौन सा डॉक्यूमेंट होना चाहिए, अगर और किस डॉक्यूमेंट के बेस पे आपका एनआरसी है या नहीं है, ये सब चीज हमने पूरे मूवी में दिखाया है। अच्छा, जिससे क्लियर होता है कि आप हो या नहीं हो। ऐसे तो लोग बहकाव में बहुत आते हैं, लोग बहका देते हैं कि हाँ भाई तुम्हारा नाम नहीं है एनआरसी तो तुम एनआरसी में नहीं हो, तुमको इंडिया मतलब कि देश छोड़ के बाहर जाना पड़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, आप उसके बारे में पढ़ो, समझो, बहुत कुछ है। ऑडिशन आप लोगों ने कहाँ पे लिया है? ऑडिशन जब हमने यहाँ पे शुरू किया कि हाँ अब कास्ट क्या होगा, तो सबसे पहले मैंने जॉय भैया से ही पूछा कि मेरे को एक एक्टर चाहिए जो उस साइड का दिखे, त्रिपुरा टाइप का, मतलब नॉर्थ ईस्ट का। तो उन्होंने मेरे को रिकमेंड किया कि ऋषिराज वो है।
तो मेरे को उसने फोटोज भेजा, फिर मैंने ऋषिजा से कनेक्ट किया। जब मैंने उनसे बात की तो वो मेरे को मिला गोवा में। मैं उनको गया गोवा में, नरेशन दिया गोवा में। 3 दिन मेरा नरेशन चला उसके साथ गोवा में। अच्छा। फिर मैं नरेशन देने का तो उसको बहुत पसंद आई कहानी, उसने बोला कि डन है, मेरी तरफ से मैं कर रहा हूँ। अच्छा। उसके बाद जब 2 कैरेक्टर और है इसमें, जैसे पूजा झा और फिरदौस हसन, तो वो लोग बॉम्बे का ही है। अब वो लोग के साथ हमने पहले भी काम कर चुका हूँ, मेरे को पता है, क्योंकि हमारे कंपनी ने, जान ने उसके साथ काम किया हुआ था। तो वो लोग का मेरे को ज्यादा ऑडिशन ये सब का लेने का जरूरत नहीं था। बस जो भी है फोन पे ही बात हो गई कि हाँ भाई तुम कर रहे हो, बस आ जाओ। बाकी जो मेन जो टारगेट था कि यूज, इसमें सबसे ज्यादा कास्टिंग मेरा 51 कास्ट यूज हुआ है। अच्छा। मैं अगर जिसने सिर्फ डायलॉग्स बोले हैं वो 51 है, जिसने डायलॉग्स नहीं बोले हैं उसके अलावा भी है। अगर हम सबको जोड़ दें तो 100 एबव है। अच्छा। हाँ, जूनियर्स को मिला के। तो फिर जब हम त्रिपुरा गए, जैसे मैं त्रिपुरा पहुंच गया था 1 तारीख को, 1 फरवरी 2019। अच्छा। शूट शुरू होने से 20 दिन पहले मैं त्रिपुरा में था, मैं और मेरा एक एसोसिएट। जब हम त्रिपुरा में पहुंचे तब वहां पे हमने शुरू किया कि अब क्या करना है। तो मैं वहां पे पहले ही लोकेशन घूम लिया। एसएसआर का जो मालिक है, ऑनर है एसएसआर सिनेमास का, सत्यदीप शाह, और उसके पापा जो है रतन अंकल, उनके साथ मैंने पूरा, क्योंकि वो लोग ने हमारे साथ एसोसिएट हुआ, जुड़ा कि हाँ हम लोग साथ में जुड़ के कर सकते हैं। तो फिर हमने बोला वेलकम, कोई बात नहीं, हम लोग साथ में करेंगे। फिर हम उनके थ्रू में छवि मोरा घुमा। एक बांग्लादेश का बॉर्डर है जहाँ पे एक मार्केट है ना, बंगाल का, कुछ वो नाम याद नहीं है। हाँ, वहां पे हमने घुमा, क्योंकि वहां पे भी हमने शूट किया। बांग्लादेश का बॉर्डर जहाँ पे इंडिया और बंगाल के लोग एक मेला, हाट होता है ना, हाट लगते हैं, एक जगह आते हैं, मिलते हैं। तो वो जगह भी हमने शूट किया वहां पे। अच्छा। फिर जब ये लोग आ गए, एसएसआर हमारे साथ जुड़ा, उसके बाद हमने ऑडिशन रखा त्रिपुरा में। जब ऑडिशन रखा तो ऑडिशन में पूरा हेल्प हमारा टोटल ने किया है, टोटल कम्युनिकेशन ने। तो टोटल ने हमारा ऑडिशन का हेल्प किया। तो उसमें से हमने सबसे पहला जो लड़की सिलेक्ट की वहां की, तो वो था सैमतिका नाथ, जो हमने सेकंड लीड के लिए सिलेक्ट किया था। जो हमारा कैरेक्टर है सुजय, जिसका वाइफ होती है, उसको हमने सैमतिका नाथ के तौर पे सिलेक्ट किया कि सैमतिका नाथ मैच हो रही है कि हाँ जो हमें चाहिए, पैरालाइज लड़की, खूबसूरत भी होना चाहिए। आपने जब इस फिल्म का स्क्रिप्ट लिखना शुरू किया था तो डायलॉग लिखा था, तो उस हिसाब से आपने कुछ सोच रखे होंगे कि इस तरह के कलाकार चाहिए, उस तरह के कलाकार चाहिए। त्रिपुरा में आप लोगों ने जिस को चुना था, क्या सभी कलाकार अपने कैरेक्टर के हिसाब से पाए थे आप लोगों ने? बिल्कुल, मेरे को ये नहीं समझ में आया। जिस दिन, एक दिन मैं शूट कर रहा था, शूट के दौरान मेरे पास फोन आया कास्टिंग डायरेक्टर का और एक मेकअप आर्टिस्ट का। उसने मेरे को फोन के बोला कि मेरे को एक कैरेक्टर मिला है, जिस कैरेक्टर का नाम है नूरबा। और मेरे को नूरबा बहुत दिनों से तलाश था कि नूरबा मेरे को मिल नहीं रहा था। मैंने एनएसडी में भी किया, एनएसडी का जो हेड था उससे भी मैंने बात किया कि आप नूरबा के कैरेक्टर के लिए आ जाओ, लेकिन उसने मिला नहीं मेरे को। फिर जब ये लोग ने मेरे को, मेकअप आर्टिस्ट ने और मेरे कास्टिंग डायरेक्टर ने बोला कि एक कैरेक्टर मिला है, मैं फोटो भेजा हूँ, देखो कि कैसा है। जब उन्होंने फोटो भेजा, सिर्फ मैंने देखा और मैंने यही बोला कि यही है नूरबा के लिए परफेक्ट, और वो है मीनाक्षी। और उन्होंने बहुत ही अच्छे से निभाया अपना कैरेक्टर। लोग उनका जो अभी वो जो रियल में है और जो फिल्म में हमने उसको पोर्ट्रेट किया है, बिल्कुल अलग है। अलग ही दिख रही है, अलग ही कैरेक्टर है। और एक वो कैरेक्टर है ना, जो एक ब्रोथल हाउस की जो मैनेजर होती है, मतलब मालिकिन, वो दिखाया है उसको मैं। और वो अपने कैरेक्टर में बहुत ही अच्छे से रोल की है। आई एम प्राउड ऑफ हर। तो जब आप लोगों ने अगरतला में ऑडिशन स्टार्ट किया था, जिन जिन कलाकारों को यहाँ पे ऑडिशन देने आए थे, तो उन कलाकारों के ऊपर आपने किस विषय पर सबसे ज्यादा काम किया है? एक्टिंग पे। एक्टिंग पे सबसे ज्यादा काम किया है, क्योंकि मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ कि वो लोग को एक्टिंग नहीं आता है, एक्टिंग आता है वहां पे। लेकिन वहां पे कैसा है कि थोड़ा लाउडनेस है एक्टिंग में। तो वो थिएटर, जब हम थिएटर और मूवी में डिस्कस करते हैं, तो थिएटर जो होता है उसमें लाउडनेस होता ही है। और जो मूवी होता है वो लाउडनेस के बिना चलती है। आप मूवी में लाउडनेस नहीं ला सकते हो। जब डायलॉग्स बोलते हो तो एक लाउडनेस अगर बोलोगे तो वो फिर मूवी नहीं, वो थिएटर हो गया। तो वहां के जो मेरे को दिखा, जैसे 2-3 एक्टर थे जिनमें लाउडनेस ज्यादा था, तो उसको हमें कम करना पड़ा।
हमने उसमें कम करवाया। अच्छा, फिल्म की शूटिंग कंप्लीट करने में कितने दिन समय लगे आप लोगों को? शूटिंग में हमें 30 दिन मैक्सिमम लगा। अच्छा, हाँ, और 30 दिन। कितने घंटे काम करने पड़े आप लोगों को, आपकी पूरी टीम को? अगर हम ऐसे बताऊं जैसे डेली के हिसाब से, हाँ, डेली के हिसाब पर से। डे हम लोग 12 से 13 घंटे काम करते थे ओके, पर सभी डे, लोग क्योंकि आप हमें 12 से 13 घंटे काम करते थे? हाँ पर डे, क्योंकि सोना हमें मुश्किल से 2 घंटा होता था। ओ, क्योंकि एक्टरों का ऐसा था कि एक्टरों का शेड्यूल बना हुआ रहता है, एक शेड्यूल हाँ, बनता है जिसमें एक्टर, हम बोलते हैं कि एक्टर जैसे आज कर लिया काम, 3 घंटे का उसका काम है तो वो 3 घंटे काम करने का तो फ्री हो जाता है। लेकिन जो डीओपी, डायरेक्टर, एसोसिएट जो भी होता है, वो लोग का क्या है कि वो लोग का तो शिफ्ट होता है ना, कि सुबह 8 बजे से लेकर शाम का 8 बजे तक 12 घंटे का तो शिफ्ट होता ही है। लेकिन अच्छा, हम उसको खींचते हैं 13, 14, 15 भी हो जाते हैं। तो शेड्यूल के हिसाब से हमारा काम पर डे के हिसाब से उतना ही चलता है कि 13, 12 से नीचे का अच्छा, होता नहीं है। अच्छा। तो त्रिपुरा को लेके दूसरी कोई फिल्म या सीरीज तो आप नहीं बनाते हो, तो मूवी कोई दूसरा कोई मूवी इच्छा रखते हैं क्या आप करने का? हाँ, मैं रखता हूँ, क्योंकि अभी मैंने वहां पे बहुत ऐसे लोकेशन है जिसमें मैं गया नहीं, जैसे एक ऊनाकुट्टी है, हाँ जी। वहां मैं गया नहीं, वहां जाने का बहुत ये था, लेकिन प्रॉब्लम ये आ गई क्योंकि हमारा शेड्यूल के हिसाब से वो बैठ नहीं रहा था, क्योंकि वहां जाने के लिए 3 या 4 घंटे लगते हैं, फिर आने के लिए 4 घंटे लगते हैं, तो मेरा तो डे ही खत्म हो जाता, तो फिर मैं शूट कब करता। तो मेरे को वहां पे करना है हाँ, और बिल्कुल करूंगा, मुझे ऐसे दोबारा मेरा त्रिपुरा जाना है, क्योंकि वहाँ के लोग अच्छे हैं और हेल्पफुल बहुत है। क्योंकि जब भी हमने शूट किया, जैसे एक सीन शूट कर रहा था तो मैं फ्लाईओवर के ऊपर चढ़ गया कैमरा लेके, वहां पर अच्छा, ट्रैफिक पुलिस आ गया, सब आ गया, लेकिन किसी ने रोका नहीं, बोला कि ठीक है शूट करो, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा। हेल्पफुल है, हेल्पफुल है। सबसे आखिरी सवाल, कैसा लगा आपको त्रिपुरा में काम करके? मेरे को त्रिपुरा में बहुत अच्छा लगा, लेकिन मैं घूम नहीं पाया, क्योंकि मैं ओके, जब दिया तब से काम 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 काम, और जैसे लास्ट दिन खत्म हुआ फिर मैं वापस आ गया, तो मैं घूमा नहीं। लेकिन मुझे घूमना है, क्योंकि मुझे ओके, पूरा त्रिपुरा एक बार देखना है, अच्छे से घूमना है, मतलब कि जाना है तो सिर्फ घूमने के लिए और कोई काम के लिए नहीं जाना, ठीक है, एक बार जरूर घूमना आना है। त्रिपुरा में घूमने के लिए। बिल्कुल और बिल्कुल बिल्कुल। फिल्म के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारे पूरी थैंक यू, हेडलाइंस त्रिपुरा के परिवार से। और थैंक यू, थैंक यू। आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।